हेलो दोस्तों, आप लोगों का स्वागत करता हूँ मेरे वीडियो में। मेरे पास एंट्रोक BX4 आया है। इसमें प्रॉब्लम क्या है दोस्तों, इसमें आप सुन सकते हैं। पूरा इंजन का साउंड, पूरा ट्रैक्टर जैसा साउंड आ रहा है। ये साउंड मैं आपको बना के बताऊंगा, दिखाऊंगा। इसमें चलिए खोल के मैं मिलता हूँ। इसमें साउंड मैं किस किस चीज का फाइंड किया हूँ। एक वन वे का नॉट होता है, वो नॉट लूज है, और केम चेन का है। ये दो साउंड, ये दो चीज हम लोग रिपेयर कर देंगे। उसके बाद में हो जाएगा, प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। चलिए उसके बाद में हम खोल खाल के पूरे आपसे मिल रहा हूँ। तो दोस्तों, हम लोग इंजन झाड़ चुका हूँ, स्कूटर वहाँ पर लगा है। अब इसके बाद में इधर कवर खुलेगा, कवर खुल के उसके बाद में केम चेन का टेंशन देखा जाएगा, कितना टाइट है कि कितना लूज है। उसके बाद में जो वन वे का नॉट होता है, वो नॉट भी चेक किया जाएगा इसमें। तो चलिए सब प्रॉपर तरीके से खोल के मैं आपसे भेज रहा हूँ। दोस्तों, हम लोग का प्रॉब्लम कहाँ पर है, चलिए मैं आपको बता दे रहा हूँ प्रॉपर तरीके से। देखिए, एक मिनट। देखिए, हम लोग का ये केम चेन इतना ज्यादा हम लोग का लूज है। ये तो साउंड करवे करेगा, बहुत ज्यादा लूज है। ये हम लोग का इतना लूज नहीं होता है। ये देख रहे तो देख सकते हैं। ये अगर ऐसा चलता था, ये यहाँ से उतर भी सकता था। उतरने को बहुत ज्यादा डैमेज करता, बहुत सामान को हम लोग को खराब कर देता। तो चलिए ये भी चेंज करेंगे। जो हम लोग का केम चेन को टाइट करता है, ये लिफ्टर, ये एडजस्टर, वो भी चेंज करेंगे। वो खोलने के बाद हम लोग का फर्स्ट एक चीज क्या बनता है, यहाँ का हम लोग का मैग्नेट का जो वन वे बोला जाता है ना, वन वे गियरी, उसका नॉट भी हम लोग चेक कर देंगे। क्योंकि जब अब प्रॉपर बहुत ज्यादा चले दिन, नहीं तो कोई कोई होता है केम चेन सेम चेन फेरने के बाद भी नॉट नहीं चेक करता है। नॉट भी कभी कभी होता है खुलने पर एकदम होता है ना, फुल इंजन जैसा आवाज करता है। तो वो भी चेक कर देंगे, वो भी हम लोग का फर्ज बनता है। तो चलिए दोस्तों, प्रॉपर तरीके से अभी पूरा खोल रहा हूँ, उसके बाद में मिलूंगा। तो दोस्तों देखिए, मिस्त्री जी ने केम चेन निकाल रहा है। केम चेन निकाल रहा है। लिफ्टर मेरे हाथ में है। लिफ्टर यहाँ पर लगा हुआ होता है, केम चेन को टाइट करता है। उसके बाद में हम लोग का जो ये वन वे का जो नॉट होता है ना, मैग्नेट का, यहाँ पर देख सकते हैं, वो नॉट भी हम लोग चेक करेंगे। नॉट तो अब मुझे नहीं लग रहा है लूज है। ये लिफ्टर का हालत देखिए कैसा हुआ है ठोकने पर। देखिए कितना भीतर चला गया है। बहुत ज़्यादा भीतर चल जा रहा है, बहुत ज़्यादा दब रहा है। ये जाने से हम लोग का केम चेन भी खा गया था। तो इसी का प्रॉब्लम था। ये भी डालेंगे, केम चेन भी डालेंगे, उसके बाद में प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। और उधर का नॉट चेक कर देंगे। तो मैंने सामान लेकर आ चुका हूँ मार्केट से। ये मैं पुराना मॉडल जो होता है डिस्कवर का होता है, वो डिस्कवर का डाल रहा हूँ। एकदम कितना लंबा होता है देख लीजिए, बहुत ज़्यादा ये लंबा होता है, ये लॉन्ग लास्टिंग चलता है। ये उसका डालिए। और जो ये होता है हम लोग का यूनिकॉर्न को, ये डाल रहा हूँ केम चेन। केम चेन देखिए, यूनिकॉर्न का डाल रहा हूँ। यूनिकॉर्न की भी चल जाता है, इसमें अपाचे की भी चल जाता है, लेकिन अपाचे की थोड़ा मॉडिफाई करके डालना पड़ता है। लेकिन मैं यूनिकॉर्न का डाल रहा हूँ। देखिए इधर डाल रहा है। तो चलिए दोस्तों, अब ज़्यादा अब टाइम वेस्ट नहीं करते हुए एकदम फिट फाट करके साउंड सुनाऊंगा डायरेक्ट कैसा साउंड आ रहा है। लो दोस्तों, तो दोस्तों हम लोग का एकदम बन के रेडी हो गया। चलिए हम आपका साउंड सुना रहे हैं। लो एकदम पहला के साउंड में अभी के साउंड में बहुत फर्क है। एकदम मस्त साउंड आ गया है। जो एकदम शोरूम से होता है ना, आया हुआ होता है, वैसा ही साउंड आ गया है। लो दोस्तों, वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा इसी तरह कंटेंट देखने के लिए दोस्तों।